एक ट्रेडिशनल वर्कशॉप है जो ब्लॉक प्रिंटिंग अपने हाथ से करते हैं वो उन, वो वो उन हो रहे थे और लुधियाना जाने अपनी मेंटेन करने के लिए तो आ, मैंने ये ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करी आरक्षा कला इन लोगों को प्रमोट करने के लिए ताकि ये ब्लॉक जो कल्चरली सिग्निफिकेंट आर्ट है ये भी हमारे न्यू जनरेशन में प्रमोट हुए और इन लोकल uh, आर्टिस्ट को भी लाइवलीहुड uh, जेनरेट करने का मौका मिले एक बैलेंस होना चाहिए बिटवीन मशीन मेड प्रिंटेड गुड्स एंड हैंडीक्राफ्ट बिकॉज हैंडीक्राफ्ट हैव अ सिग्निफिकेंस एंड अ ब्यूटी ऑफ देर ओन सो आई ग्रेटली अर्ज कि पीपल एडमायर दिस आर्ट और वो इन कल्चरली रिच आर्ट्स को भी एडमायर करें एंड उनको अप्रिशिएट करें और उनकी ब्यूटी को देखें जनहितेशी टीआरपी नहीं भरोसा आपका जनहितेशी देख रहे तमाम दर्शकों का दा स्वागत है मैं अंजलि राजपूत दोस्तों आज मॉडर्नाइजेशन का जमाना है ਪਹਿਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅਕਸਰ ਹੀ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਪਰ ਮੋਡਰਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ ਮਸ਼ੀਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੇਫਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਵੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲੇਬਰ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੱਟ ਹੋ ਜੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮਸ਼ੀਨਸ ਤੇ ਉੱਪਰ ਕੰਮ ਹੋ ਜੇ ਪਰ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੱਥੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਫਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਤੱਕ ਚੰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਵਿੱਚਕਾਰ ਲੋਡ ਹੈ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸੋਚ ਦੀ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਸੋਚ ਦੀ ਜਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਸ ਲੇਬਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹ ਹੱਥੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸੋਚ ਰੱਖੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸੋਚ ਲੈ ਕੇ सामने आए ने हेलो हाय जी क्या नाम है आपका सायशा भास्कर हाँ जी और आपकी एज क्या है एम सैवनटीन तुम देख सकते हो कि सतारा साल की कि छोटी इन्ह की उम्र है कि तो छोटी उम्र किइडिया जोड़ा ये लैके सामने आए हैं तो जरूर इन्हों के कि आखिर आइडिया की है ये कितों की जनरेट हो तो मैंने एक कम्यूनिटी uh, ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करी है आरक्षा कला जो एक संस्कृत वर्ड है फॉर प्रजरवे ऑफ आर्ट तो इसमें मेरा मोटिव है कि मैं लोकल आर्टिस्ट कि ब्लॉक प्रिंटिंग जैसे ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म को प्रैक्टिस कर रहे हैं उनको प्रमोट करने का आइडिया है तो मुझे ये आइडिया इनिशियली तब आया जब मेरे मम्मा के एक फ्रेंड ने मुझे बताया कि ऐसे एक ट्रेडिशनल वर्कशॉप है जो आर्टिस्ट ब्लॉक प्रिंटिंग अपने हाथ से करते हैं वो उन वो अनएम्प्लॉयड हो रहे थे और वो लुधियाना छोड़ के जाने वाले थे बिकॉज उनको इनफ वर्क नहीं मिल रहा था और इनफ ऑर्डर्स नहीं मिल रहे थे अपनी लाइवलीहुड मेंटेन करने के लिए तो आ, मैंने ये ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करी आरक्षा कला इन लोगों को प्रमोट करने के लिए ताकि ये ब्लॉक प्रिंटिंग जो कल्चरली सिग्निफिकेंट आर्ट है ये भी हमारे न्यू जनरेशन में प्रमोट हुए और इन लोकल uh, आर्टिस को भी लाइवलीहुड uh, जेनरेट करने का मौका मिले uh, तो इनिशियली मे को ये आई आईकॉज आई एम अ भरतनाट्यम डांसर और मैं एट ईयर्स से ये आर्ट फॉलो कर रही हूँ तो भरतनाट्यम भी एक कल्चरली इन आर्ट है और ब्लॉक प्रिंटिंग भी एक कल्चरली रिच आर्ट है तो हमने साड़ीज़ मैंने साड़ीज़ क्रिएट करी हैं जिसके अंदर जो डिज़ाइन हैं वो भरतनाट्यम के डिज़ाइन से ही इंस्पायर हैं तो और ये सस्टेनेबल uh, फैब्रिक्स के बने हैं जो इको फ्रेंडली हैं एंड ब्लॉक प्रिंटिंग इन इट सेल्फ़ इको फ्रेंडली आर्ट है क्योंकि ये नेचुरल डाई से बना है और बहुत ही लो एनर्जी कंजम्पशन एंड बहुत ही लो रिसोर्स कंजम्पशन होती है इसमें अनलाइक जो मशीन मेड गुड्स होते हैं क्योंकि मशीन मेड प्रोडक्ट्स एक तो चीप होते हैं रिलेटिवली एंड ऑल्सो वो इको फ्रेंडली नहीं होते दे आर हार्मफुल फॉर आर इन्वायरमेंट सो एज अ मेम्बर ऑफ द न्यू जनरेशन हमारे को ये पता होना चाहिए कि वी यू वी शुड यूज सस्टे सस्टेनेबल फैब्रिक्स एट द सेम टाइम प्रमोट सच कल्चरल आर्ट्स सो दैट हम पूरी तरह मॉडर्नाइज ना हो जाएँ एंड हम हम इंडिया का कल्चर रिस्टोर कर सकें ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਲੌਕ ਪ੍ਰਿੰਟਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਅਜੇਹੀਆਂ ਕਲਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਅੱਜ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਹੋਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਮ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਬਲੌਕ ਪ੍ਰਿੰਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਫਿਰ ਅਜਿਹੇ ਹੋਰ ਵੀ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਕੁਝ ਚੁਣਿੰਦਾ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੋਏਗੀ ਅਜਿਹਾ ਤੇ ਹੋਰ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਅੱ비 ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ੀਬਿਸ਼ਨ ਲਗਾਈ ਥੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੇ ਫਾਮਾ ਐਗਜ਼ੀਬਿਸ਼ਨ ਵਾਹਾਂ ਪੇ ਐਗਜ਼ੀਬਿਟ ਲਗਾਇਆ ਥਾ ਮੈਨੇ ਅ ਤੋ ਵਾਹਾਂ ਪੇ ਕਾਫੀ ਲੋਗ ਹੈ ਜਿਨੋ ਨੇ ਇੰਟਰਸਟ ਦਿਖਾਇਆ ਇਸ ਮੇ ਤੋ मैंने एज अ ब्रिज एक्ट किया बिटवीन द पीपल जिनको इन इन uh, आर्ट्स की कदर है एंड इन लोकल आर्टिस ताकि उनसे ऑर्डर्स लेके मैं इन लोकल आर्टिस को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सकूं और इस एट द सेम टाइम इस आर्ट को भी प्रमोट कर सकूं okay. तो काफ़ी ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो सपोर्ट करते हैं ऐसे आर्ट्स को सो इट इज़ माई रिस्पॉन्सिबिलिटी एज़ एज ए स्टूडेंट कि मैं इन चीज़ों को करूँ प्रमोट इन प्लेटफॉर्म्स पर बिल्कुल तो जैसे आप बात कर रहे हो कि आर्ट के बारे में जैसे क्लासिकल डांस है या फिर ब्लॉग प्रिंटिंग है आर्ट से जुड़ी हुई ये चीज़ें हैं आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो कैसे बिल्कुल ही एक डिफरेंट प्लेटफॉर्म है तो इनकी आपस में कैसे लेंगे तो एज अ कामर्स स्टूडेंट हम बिजनेस स्टडीज़ पढ़ते हैं जो तकनीक एक्चुअली हमारे को सिखाती है हाउ यू कैन क्रिएट कनेक्टिविटी बिटवीन डिफरेंट सेक्टर्स सो दैट बिजनेस जनरेट हो डैट्स वॉट अ कामर्स यू डिट एक्चुअली लर्नज इन दर एजुकेशन तो इस टेक्नीक को यूज़ करके ही आई कैन एक्चुअली कनेक्ट दिस पीपल टू द पीपल हु रिक्वायर सच आर्ट्स सो दैट वी कैन जनरेट इनकम इन द इकोनमी बिल्कुल तो जैसे आप बता रहे हो कि आप ऑलरेडी एक एग्जिबिशन कर चुके हो चंडीगढ़ में तो आगे आने वाले टाइम में आप और क्या क्या स्टेप्स उठाने वाले हो कि ये जो लोग हैं इन्हें भी कुछ ना कुछ काम मिल सके और इनका बेनिफिट हो सके सिमिलरली हम काफ हम अलग अलग जगहों पर एग्जिबिट्स लगा सकते हैं सो so दैट uh, और डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर सोशल मीडिया को यूज़ करके बिकॉज़ आज कल दैट इज़ द मेन सोर्स के हर हर जगह इंफॉमेसन प्रोवाइड करने का सो वी कैन यूज़ डिजिटल प्लेटफॉर्म्स टू एक्चुअली पब्लिसाइज दिस आर्ट एंड कमर्शलाइज इट तो इसमें अगर हम बात करें तो आपका इसमें क्या बेनिफिट हो सकता है कैन यू अर्न समथिंग इसमें फाइनेंस का कैसे प्रॉफिट्स हो सकते सो इनिशियली प्रॉफिट वॉज नेंट अ मोटिव ऑफ माइन लेकिन वंस आई एम एबल मै आई एम एबल टू प्रोवाइड लाइवलीहुड टू दीज पीपल एंड एक्चुअली उनके रिसोर्सेज मल्टीप्लाई होते हैं तो बाद में हम मैं भी एज अ एज अ ब्रिज आई कैन अर्न सम प्रॉफिट फ्राम इट बिल्कुल तो आप लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हो जैसे आप एक बहुत अच्छे मैसेज के साथ सामने आए हो कि ये जो लोग हैं इनको हेल्प की जाए तो और जो लोग हैं जो देख रहे हैं उन्हें क्या बोलना चाहिए ऑल आई वॉन्ट टू से इज दैट एक बैलेंस होना चाहिए बिटवीन मशीन मेड प्रिंटेड गुड्स एंड हैंडीक्राफ्ट बिकॉज हैंडीक्राफ्ट हैव अ सिग्निफिकेंस एंड अ ब्यूटी ऑफ देयर ओन सो आई ग्रेटली अर्ज कि पीपल एडमायर दिस आर्ट और वो इन कल्चरली रिच आर्ट्स को भी एडमायर करें एंड उनको अप्रीशिएट करें और उनकी ब्यूटी को देखें ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਆਈਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਤਰੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਡ ਹੈ ਯੂਥ ਦੀ ਕਿ ਉਹ ਐਵੇਂ ਦੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆਣ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਬੈਲੈਂਸਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋ ਸਕੇ ਜਿੰਨੀ ਲੋਡ ਅੱਜ ਦੇ ਤਰੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਦੀ ਹੈ ਉਸ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਲੇਬਰ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਜੋ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਫਰ ਨਾ ਕਰਨ ਤਾਂ ਹੋਰ ਅਜਿਹੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਮੈਂ ਅੰਸ਼ਲੀ ਰਾਜਪੂਤ than